निश्चित रूप से आपके लिए मरने और मारने के लिए तैयार हैं। यानी जुलाई के अंतिम सप्ताह तक इतने बड़े अधिकारी से बात हुई है कि उससे कभी कोई झूठ बोल ही नहीं सकता है। मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि प्रशासनिक बात है। इतने बड़े अधिकारी से बात हुई कि उसका कोई झूठ नहीं बोल सकता है, गलत नहीं बोल सकता है। और इसी कारण बस स्पष्ट है कि जुलाई के अंतिम सप्ताह होते होते आपका रिजल्ट भी क्लियर हो जाएगा और इसी जून में बहुत 2-4 दिन के अंदर में आपका जितना भी टाइपिंग का डेट है, शॉर्ट आउट का डेट है, फिजिकल का डेट है, वो निकाल दिया जाएगा। इसलिए तैयार होइए। अब हम बता रहे हैं 60 वर्षीय योजना के बाद। जय हिंद दोस्तों, स्टडी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। तो सबसे पहले आपने रहमान सर का वीडियो देखा। मैं बता दूं, यह वीडियो जो है 4 जून का है और उस वीडियो में सर क्या कह रहे हैं कि उनको एक आईपीएस अधिकारी से बात हुई है और उस अधिकारी ने कहा है कि 2 से 4 दिन में टाइपिंग लिस्ट आ जाएगी। मतलब कि 4 जून का वीडियो था तो हम लोग को उम्मीद था कि 6, 8, चलो 10 जून मान लेते हैं, टाइपिंग लिस्ट आ जाएगी। और जुलाई के अंत तक उन्होंने ये भी कहा कि जुलाई के अंत तक सब प्रोसेस हो जाएगी, मतलब मेरिट आ जाएगी। तो सर आप कैसे ये दावा कर दिए? आप मतलब कि आप छात्रों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। आपने कहा कि वो अधिकारी झूठ नहीं बोलता, इसका मतलब वो अधिकारी ने आपसे झूठ बोला और आप भी छात्रों को बरगला रहे हैं, झूठ मूठ का अफवाह फैला रहे हैं। आपके पास कोई खबर नहीं आती है, बस आप छात्रों को बरगला रहे हैं। तो मैं यह बता दूं सर कि आप हमारे गुरु समान हैं, उम्र में हमसे दुगने हैं, हमसे बड़े हैं, हम आपकी इज्जत करते हैं, करते थे और करते रहेंगे। लेकिन अगर आप हम लोग की मदद नहीं कर सकते हैं तो मैं हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट करूंगा सर कि ऐसे हम लोगों के साथ मतलब क्या मानसिक प्रताड़ित आप मत करिए। बीएसएससी आयोग तो कर ही रही है। बीएसएससी आयोग तो 7 साल से, ये जो हमारे ओम प्रकाश पाल तो पिछले 1-2 साल से हैं, या जो भी हो, या हमारे अध्यक्ष महोदय हों, यह लोग तो प्रताड़ित हम लोग को कर ही रहे हैं। लेकिन आप तो हम लोग का साथ दें, क्योंकि आपका पहुंच आयोग तक है। कोई मीडिया वालों को आयोग इंटरव्यू नहीं देता, लेकिन आपका जो चैनल है माँ प्रेमा फाउंडेशन, उसको सचिव महोदय जो हैं वो डायरेक्ट बात करते हैं। तो अगर आपके पास कुछ जानकारी हो, ऑथेंटिक न्यूज़ हो, तो तभी हम लोग को बताएं। और आपने आज भी एक बात बोला, मैं इस वो सर वाली आज जो बात को भी लास्ट में दिखाऊंगा, आप सीधा पलट गए। मतलब ऐसे तो गिरगिट भी रंग नहीं बदलता। तो सर मैं आपसे यही बोलूँगा कि मतलब अगर आपके पास कोई न्यूज़ हो तभी हम लोगों को बताएं, अगर आपके पास कोई न्यूज़ नहीं हो मत बताएं। हम लोग परेशान हो चुके हैं। आपके लिए तो ये बहुत छोटी मोटी बात होगी, लेकिन हम लोग का जो पीड़ा है वो आप नहीं समझ सकते हैं, बिल्कुल नहीं समझ सकते हैं। अगर समझते तो आप ऐसे नहीं करते, हम लोग के साथ खड़े होते हैं। और मैं दोस्तों और बता दूं कि आप टाइपिंग के बारे में पूछते रहते हैं, टाइपिंग कब होगी, टाइपिंग कब होगी। मुझे नहीं लगता कि आयोग टाइपिंग लेने को सीरियस है। उसका मैं सबूत आपको दिखा देता हूं कि आयोग पिछले 7 साल छोड़िए 1-1.5 साल से क्या कर रही है। यह देखिए, जनवरी का ये पेपर कटिंग है, उसमें कहा गया था 4353 राजस्व कर्मचारी की नियुक्ति जल्द। मतलब कि इस बहाली में 4353 राजस्व कर्मचारी हैं। मतलब जून तक कहा गया था कि बहाली कंप्लीट कर ली जाएगी। उसके बाद देखिए, फिजिकल रिजल्ट जारी हो गया। कब जारी हुआ था? 25 फरवरी को। और देखिए क्या कहा गया था, 15 अप्रैल के आसपास होगी टाइपिंग परीक्षा। मतलब किस दावे से आयोग के जो सचिव हैं, बीएसएससी के जो सचिव हैं, किस दावे के साथ उन्होंने कह दिया कि 15 अप्रैल से टाइपिंग होगी। और अब जब उनसे पूछा गया पिछले सप्ताह, तो उन्होंने बोला कि अभी तक टाइपिंग स्पीड निर्धारित नहीं हुई है, ना ही पंचायत सचिव में टाइपिंग होगा कि नहीं होगा वह भी निर्धारित नहीं हुई है। मतलब आयोग, आप लोग समझदार हो, आप लोग समझिए, ऐसे रहिएगा तो काम नहीं चलेगा। मैं और भी दिखाता हूँ। ये तो 15 अप्रैल है, ये तो मैंने बता ही दिया 6 माह वाली बात। ये देखिए, 15 मार्च के बाद टाइपिंग। मानता हूँ मई में लॉकडाउन था, अप्रैल में क्या था? अप्रैल में आपने टाइपिंग क्यों नहीं लिया? मार्च में आपने टाइपिंग क्यों नहीं लिया? आपने टेंडर अभी जारी क्यों किया? आप जब दिसंबर में मेंस लिए, आपको पता है मेंस के बाद टाइपिंग लेना है, तो आपने उस टाइम टेंडर जारी क्यों नहीं किया? मतलब आप तमाशा बना कर रख दिए हो। क्या चाहते हो, छात्र कलम की जगह हथियार पकड़ ले? अगर ऐसा रहा ना, अगर आंध्री बहरी आयोग नहीं सुन रही है ना, तो सच में हम लोग को धमाका से उन लोग को सुनाना पड़ेगा कि हाँ हम लोग भी हैं, हम लोग का भी कुछ वजूद है। क्योंकि मैं भी क्या बोलता हूँ, मैं भी थक गया हूँ, मैं भी फ्रस्ट्रेट हो गया हूँ। आप भी देख लीजिए, यह जो नौटंकी है ना, यह नौटंकी कब से चल रही है।
मतलब भूल जाइए दोस्तों कि 2021 में कुछ होने वाला है। आयोग को कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है। क्यों नहीं फर्क पड़ रहा है? ऊपर से प्रेशर है या कहीं और से प्रेशर है, वो आयोग ही जाने। लेकिन इसमें हम लोग पिसा रहे हैं। 52,000 छात्र के भविष्य के साथ आयोग सरकार खिलवाड़ कर रही है। फूट डालो राज करो का नीति सरकार अपना रही है। क्योंकि हम लोग भी देख रहे हैं, हम लोग आपस में ही लड़ रहे हैं। किसी को टाइपिंग के लिए समय चाहिए, किसी को फिजिकल के लिए समय चाहिए, कोई उसको गाली दे रहा, कोई उसको गाली दे रहा, मतलब हम लोग आपस में ही लड़ रहे हैं। अरे हम लोग का मेन मुद्दा, मेन फोकस यही होना चाहिए कि जल्द से जल्द, जितनी जल्दी हो, यह बहाली पूरी हो। तो ठीक है, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा। मैं यही कहूँगा कि ट्विटर कैंपेन को गोली मारिए। ट्विटर कैंपेन से कोई फ़ायदा नहीं है, सारा मीडिया बिकी हुई है। क्योंकि 1,20,000 30,000 ट्वीट कम नहीं होता। दैनिक जागरण ने ट्वीट का खबर चलाया, वो भी हम लोग के कहने पर। न प्रभात खबर, न हिंदुस्तान, न दैनिक भास्कर, किसी ने भी हम लोग की खबर नहीं चलाई। क्यों? क्योंकि आयोग अगर बोल देना कि हाँ इस माह के अंत तक हम बहाली देंगे, तुरंत छाप देगा। क्योंकि आयोग या मीडिया सब बिक चुकी है। मैं क्या बोलूँ, मैं इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहता, लेकिन मैं भी एक BSSC का छात्र हूँ। मेरा चैनल डिलीट हो जाए, मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा वीडियो बनाने का यही मकसद है कि सब तक मेरी बात पहुँचे और यह बहाली जल्द से जल्द पूरा हो। मेरा होगा, मेरे लिए बहुत अच्छी बात होगी। मेरा नहीं होगा, मैं किसी और एग्ज़ाम की तैयारी करूँगा। क्योंकि छात्र जीवन तो संघर्ष का ही जीवन है। लेकिन ऐसे अगर आप फंसा के रखोगे ना, तो ये बहुत बुरा होगा। आपको छात्रों का बद्दुआ ही रहेगी। तो चलिए दोस्तों, मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा। और रहमान सर ने आज फिर क्या कहा आदेश पुरी सर से, मैं वो वीडियो भी लगा देता हूँ। और सबसे ये कहूँगा कि सब लोग सपोर्ट करें, सारे यूट्यूबर मिल के रहें। आदेश पुरी सर को बहुत धन्यवाद कि वो हम लोग का हर बात सुनते हैं और अपने चैनल के माध्यम से सारी बात बताते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद। सबसे पहले हम बात करेंगे BSSC इंटर स्तरीय के टाइपिंग टेस्ट को लेकर। सर क्या सूचनाएं मिल रही है इसके बारे में? मैंने खुद अपने यानी पढ़ाने जिस यूट्यूब से पढ़ाता हूँ उस चैनल से आगे मैंने अदम्य गुरुकुल के प्लेटफॉर्म से भी कहा था और आपके प्लेटफॉर्म से भी कह रहे हैं। जब मैंने चलाया था कि जुलाई में इनके BSSC इंटर स्तरीय जुलाई में समस्या ख़त्म हो जाएगा, चलाया था, तो उसके बाद हमको एक फ़ोन आया और फ़ोन में कहा गया कि आप कैसे कह रहे हैं कि जुलाई में हो जाएगा, लाइन लिख के देते हैं कि फ़ोन नहीं आएगा। और फ़ोन ऐसा आदमी का था कि विश्वास भी करना था। तो इसलिए मैंने कहा कि नहीं भाई, इसके लिए नहीं कह रहे हैं, हम इसलिए कह रहे हैं कि रिजल्ट तो आएगा ही। और जुलाई में तो इतना तो तय है कि जुलाई में इनका टाइपिंग सब कुछ शुरू हो जाएगा। दौड़ से संबंधित शुरू हो जाएगा। इवन कि हम दौड़ माफ़ करने के लिए बोले थे, इसी ही हम जान रहे सरकार माफ़ नहीं करेगी। अब पुलिस विभाग के लिए चयन हुआ होगा। तो मैंने स्पष्ट रूप से कहा था कि आपको ये जुलाई में इसका हो, लेकिन इनका जुलाई में इनकी सारी प्रक्रिया यानी झलक के सामने चल आएगा टोटल चीज, यानी 10 जुलाई के पहले ये आश्वस्त हो जाएंगे कि अब 12,000 है ना, 13,000 अब 13,000 बच्चे जो 7-8 साल के वनवास के बाद पुरुषोत्तम श्री राम बनने का अवसर नहीं मिला। आयोग को बहुत बहुत धन्यवाद है, सरकार को धन्यवाद है। नहीं तो 7-8 साल के वनवास के बाद ये 13,000 बच्चे को नौकरी लगेगी। सर ये थर्ड जो सचिवालय सहायक है ग्रेजुएट लेवल, उसके बारे में सर क्या सूचना है? सर कुछ ना, 1905 को विभिन्न विभाग का दिया हुआ है, बहुत लोग सुनेंगे। हम विभाग बोलते हैं खुल्लम खुल्ला, भारत माता की जय, वंदे मातरम, कुछ नहीं, कोई नौटंकी नहीं। स्पष्ट रूप से दिल दिया है जहाँ भी देंगे ऐ वतन तेरे लिए, बस स्पष्ट रूप से बोलते हैं। ये आपको